चलिए पता करते हैं कि छोटे रनवे पर लैंडिंग करने वाले फाइटर जेट्स की बात असल में कमाल क्यों होती है। फाइटर जेट्स तो स्पीड, पावर और सटीकता के लिए बने हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि ये आपके मोहल्ले की सड़क से भी छोटे रनवे पर लैंड कर सकते हैं? ये कैसे करते हैं? ये सब एडवांस टेक्नोलॉजी और पायलट की स्किल का खेल है। सबसे पहले इन जेट्स में एक अरेस्टिंग हुक होता है। इसे ऐसे समझिए जैसे कोई हाईटेक मछली पकड़ने वाली डोर जो जेट को पकड़कर एकदम से रोक देती है। इसके बाद इनका मजबूत लैंडिंग गियर तेज झटके को झेल लेता है, जबकि थ्रस्ट रिवर्सर्स जेट को और धीमा करने में मदद करते हैं। और पायलट्स, ओह, ये कोई मामूली पायलट नहीं होते। इन्हें बहुत ज्यादा दबाव को संभालने और बेहतरीन लैंडिंग करने के लिए ट्रेन किया जाता है, जो इन्हें एविएशन का बादशाह बनाता है। तो अगली बार जब आप एक फाइटर जेट देखें तो याद रखें, ये सिर्फ हवा में स्पीड के बारे में नहीं है, बल्कि जमीन पर सटीकता के बारे में भी है। ये हुई ना परफेक्ट लैंडिंग। अधिक कमाल के एविएशन फैक्ट्स के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।